हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपका। आशा करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है उन बच्चों का जिनका री एग्जाम होना है टाइपिंग का। और क्योंकि जब एसएससी ने ये डेट पहले से दे दिया था कि 27 जनवरी को आपका एडमिट कार्ड जो री एग्जाम होगा 31 जनवरी को उसका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा, लेकिन अभी तक एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ है। क्योंकि आप ये समझ सकते हैं कि आंसर की आने के बाद बहुत से कैंडिडेट, अगर आप ये माने कि लगभग 1,65,000 उन कैंडिडेट में से बहुत से कैंडिडेटों के जो मार्क्स हैं, जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा रही है, उनको लगता है कि उनके मार्क्स उतने मार्क्स बिल्कुल नहीं है, खासकर यूआर कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी, तो वो इस टाइपिंग को स्किप करेंगे। लेकिन ये वीडियो केवल इसलिए है कि आपका एडमिट कार्ड जो री एग्जाम होगा वो कब आएगा उसके बारे में हम डिटेल से बताएंगे। लेकिन ये समझे कि जहां तक लगभग 310 प्लस जिसमें यूआर ओबीसी जिनके मार्क्स नहीं पहुंच पा रहे, 300 से भी कम है, तो क्या उनको टाइपिंग टेस्ट में जाना चाहिए। हो सकता है कहीं फिर से कोई कोर्ट में ऐसा मामला चला जाए कि जिससे कि लो और हो जाए कट ऑफ और उनका हो सकता है नंबर पड़ जाए। तो ये मामला देखते हैं कि देखिए, आप अगर मार्क्स आपके 300 हैं और यूआर कैटेगरी से हैं तो आपको रीटाइपिंग एग्जाम में जाना चाहिए, वो चाहे आपसे शहर से कितनी दूर हो। दूसरा, अब जिनके लगभग 285 290 हैं वो इस एग्जाम को स्किप कर रहे हैं। क्यों? उन्हें लगता है कि कहीं ना कहीं इसमें उनकी कट ऑफ उतने मार्क्स नहीं है जितनी कट ऑफ जाएगी। और इसका सबसे बड़ा कारण क्या है, आपको जानकर बड़ा आश्चर्य होगा कि 2023 के जो रिपीटर्स है ना, रिपीटर्स का मतलब जो पहले से सिलेक्टेड है, वो उनकी संख्या लगभग 6,000 के आसपास है। और 2022 जब हमारे पास डाटा थोड़ा कम था, उसके बाद जैसे डाटा आया है अब पता चला है 2022 के भी हैं, 2021 के, 2020 के भी। तो लगभग 3-4 साल के जो सिलेक्टेड कैंडिडेट है, उन टोटल जितनी वैकेंसी है ना उतने तो सिलेक्टेड कैंडिडेट ही है। तो आप ये मान के चलें कि लगभग जो नए कैंडिडेट हैं जिन्होंने पहली बार फॉर्म अप्लाई किया है या जिसका पहला मेंस क्वालिफाई है, या सबसे इंपॉर्टेंट जिनको जो अभी तक नहीं मिली थी वो एग्जाम दे रहे हैं, तो उनका कंपटीशन उन बच्चों के साथ है। तो इसलिए आप देख रहे हैं कि जो कट ऑफ है वो 310 प्लस से ज्यादा जा रही है। क्यों? और इतना परसेंटेज लगभग 80% कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जिसमें नेगेटिव मार्किंग हो, 1/3 नेगेटिव मार्किंग हो, तो आप समझ रहे हैं कितनी ज्यादा हाई कंपटीशन है। और आपका 1 मार्क्स ही आपको आउट ऑफ मेरिट लिस्ट से बाहर कर सकता है। तो ये मामला बड़ा संदिग्ध है। क्यों? क्योंकि इस समय अगर कोई नया कैंडिडेट अगर उसका एग्जाम पास हो जाता है, उसका सपना का सपना ही रह जाता है, क्योंकि इतने मार्क्स उसको लेके आने बहुत टफ है, वो भी प्रिपरेशन बहुत अच्छी करे कई साल तक तब। तो इसमें आपने ये देख लिया कि जो रिपीटर्स है उनका भी बहुत बड़ा रोल है। दूसरा, अब वापस आते हैं एग्जाम में। देखिए, आपकी एग्जाम की जो स्लिप है, एडमिट कार्ड है, वो अभी तक आ जाना चाहिए था। एसएससी ने 27 तारीख को बताया था, लेकिन आज तक अभी तक आया नहीं है। तो लेकिन आप घबराए नहीं, क्योंकि इनमें वो बच्चे भी शामिल हैं जिनके 330 340 मार्क्स भी हैं। लगभग 1,65,000 के हाफ बच्चे यहां पे भी बैठे हुए हैं। 18 तारीख को जो एग्जाम कैंसिल हुआ था उसमें। तो आप घबराए ना, आपका एडमिट कार्ड जारी होगा। आज हो सकता है आपका एडमिट कार्ड जारी हो जाए, शाम तक आप देख पाएंगे, क्योंकि फिर अगले दिन आपको ट्रैवल भी करना है। तो आप इससे ये न घबराएं कि कभी अभी कल एग्जाम हो और आज शाम तक हमारा एडमिट कार्ड जारी हो और उससे हम एग्जाम सेंटर पर पहुंच ना पाए, इसकी टेंशन न ले। क्योंकि अगर एग्जाम एक्सटेंड भी किया 1% तो आपको टाइम दिया जाएगा उतना जितना कि आप उसको उस सेंटर तक ट्रेवल कर पाए। लेकिन ये जो 330 मैंने बताया, 310 से 350 के बीच भी कैंडिडेट हैं। कुछ कैंडिडेट के मार्क्स 355 प्लस थे। अब वो कैंडिडेट कौन है? उनमें से जो पहले से ही सिलेक्टेड है, उनमें से उनके चांस सबसे ज्यादा है। और इसी का सबसे बड़ा कारण क्या है कि कट ऑफ इतनी हाई जा रही है। नहीं तो कट ऑफ 280 285 तक जानी चाहिए, जो नॉर्मल 60% के आसपास होना चाहिए, लेकिन यहां पे 80% के आसपास कट ऑफ जा रही है, जिसका
आपने एग्जाम्पल भी देखा प्री एग्जाम में। तो इसको एसएससी को कहीं ना कहीं थोड़ा संज्ञान में लेना चाहिए और पेपर का लेवल इस तरह करना चाहिए जिससे कि बच्चे, या फिर हो सकता है कि भाई मेरिट लिस्ट जिसमें वेटिंग लिस्ट भी शामिल हो। दूसरा, नए रूल रेगुलेशन लाने चाहिए जिससे कि प्रत्येक बच्चे को जॉब मिले। लेकिन आप ये देख पाएंगे अगर एसएससी सीजीएल की जो आंसर की आई है उससे जो बच्चे जिनके मार्क्स अच्छे हैं वो क्या सीएचएसएल में भी जाएंगे। अब लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि पोस्ट प्रेफरेंस फॉर्म सीएचएसएल का पहले आएगा, सीजीएल का पहले आएगा। आना चाहिए सीएचएसएल का क्योंकि उसका एग्जाम बहुत पहले हो चुका है और उसकी वेट भी बच्चे काफी दिन से कर रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं वैकेंसी के ऊपर बात हुई थी कि वैकेंसी डिक्रीज हो रही है डिपार्टमेंट वाइज कहीं ना कहीं, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है। लेकिन अब एसएससी के पास क्या है, अब एसएससी के पास सीजीएल का हो गया और 2025 का सीजीएल क्योंकि उसका नोटिफिकेशन आएगा और उसका एग्जाम होगा तो एसएससी ये जीडी उसमें भी शामिल है। तो कहीं ना कहीं एसएससी के पास लगातार काम है। तो सबसे पहले सीएचएसएल का फॉर्म पोस्ट प्रेफरेंस फॉर्म आना चाहिए और उसके बाद सीजीएल का पोस्ट प्रेफरेंस फॉर्म आना चाहिए। तो वीडियो कैसा लगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।